अस्सलाम वालेकुम जी। आज मैं बहुत ही ज़्यादा लेवल की चीज़ ट्राई करने वाला हूँ। हे रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। यार सबसे पहले तो मैं उठकर नहा धोकर रेडी होकर मैं जो है वो फ्रेश हो गया। उसके बाद मैंने वो चीज़ ट्राई की। मैं क्या करूं, फिर जॉब छोड़ दूं? कौरमा था और जो है उसके साथ नान थे। साले कभी मेरा माफ कर। कौरमे मुर्गी चिकन का सालन था, तो बहुत ही लेवल का था, टेस्टी था। और मैंने दूसरा भी बाइट ट्राई किया, ये नान था, बहुत ही ज़्यादा लेवल का था। मैं आपको क्या ही बताऊँ। मजा आया। इंशाल्लाह मिलते हैं किसी न्यू व्लॉग के साथ, न्यू कंटेंट के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।